तो फाइनली अपना टायर लग चुका है गाइस। और अभी भरत भाई इसमें भर रहे हैं नाइट्रोजन गैस। देख सकते हो गाइस, तो दिख रही है गैस। ठीक है, तो अभी अपना काम हो गया है गाइस। अभी इसमें हवा भरेंगे भरत भाई। नहीं 35। ये तो मेरी बात 35 कर दो। 35 कर। हम मोबाइल का ये नाम नाम की दिलीप भाई हाई कर दो।